बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू HB विद तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो होम रेमेडी है। इसमें बहुत शिफा है, 100% शिफा है, तिब्बे नबी हैं। तो ये घरेलू रेमेडी हैं। इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसानात नहीं हैं। और ये मैं खांसी के लिए बताऊंगी। खुश्क खांसी आजकल हर जगह फैली हुई है, ये वायरल फैला हुआ है हर जगह। किसी को खांसी है, किसी को नज़ला ज़ुकाम। तो ये रेमेडी जो है, अगर आप अपने डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक मेडिसन ले रहे हो तो साथ साथ में ये रेमेडी भी इस्तेमाल करें। इसमें हम लेंगे 1 टीस्पून के करीब दालचीनी, ये सिनेमन पाउडर ये लेंगे हम 1 टीस्पून, ठीक है। और इसमें दूसरा हम लेंगे हनी हम लेंगे 1 टेबल स्पून। दोनों हमने लिया, ये हनी जो लिया 1 टेबल स्पून और सिनेमन पाउडर लिया 1 टीस्पून। इसका हम अच्छे से पेस्ट बनाएंगे, दोनों को मिलाएंगे, पेस्ट बनाएंगे। और सुबह और शाम खाने के बाद 1 टीस्पून लेना है हमें, खाने के बाद लेना है। और फिर उसके बाद 10 से 15 मिनट कुछ नहीं खाना पीना। रात के खाने के बाद जैसे आप इसको लें तो आपको सो जाना है, ठीक है। ये रेमेडी बेस्ट रेमेडी है। सिनेमन पाउडर में शिफा है और हनी में शिफा है। तो लाज़मी ये दवा बनाएं और बहन भाइयों के साथ भी शेयर करें कि और बहन भाइयों को भी फ़ायदा हो। तो अगर आपको इससे फ़ायदा मिले तो दुआओं में याद रखें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफ़िज़।